Hello students, this is Sudhir Shukla. Today I will let you know about the probability of false alarm. As I have discussed with you that in my previous videos I have a brief about the probability of detection and probability of false alarm. Now separately we will discuss on the probability of false alarm and probability of detection. So first let's start with the probability of false alarm. और ये probability of false alarm जिसको हम capital P suffix में F small f से symbolize करते हैं, जो ये probability of false alarm ये case कब arise होता है, ये case तब arise होता है जब threshold की value हम बहुत low रख देते हैं. अब threshold की value low रखने पे कैसे ये P F probability of false alarm arise होता है, क्योंकि जो हमारे पास ग्राफ आते हैं उसमें नॉइज भी कंसिडर्ड हो जाता है और थ्रेशोल्ड डिटेक्टर हमारा ये हमें सूचित करता है कि यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट है. बट इन रियली वर्चुअली इट सीम्स लाइक दैट देयर इज अ प्रेजेंस ऑफ ऑब्जेक्ट, बट रियली देयर वाज नो ऑब्जेक्ट, कोई ऑब्जेक्ट नहीं होता है. तो इस वजह से कौन सा केस अराइज होता है, प्रोबेबिलिटी ऑफ अ फॉल्स अलार्म. सो द रिसीवर नॉइज एट द input to the IF filter is described by Gaussian probability density function with mean value of 0. Okay, or when it is written in the form of equation, we have like PV is equals to 1 upon 2 pi sine naught exponential of minus V square upon 2 sin naught. Got it? So where I have told you ki for defining a function we will use PDF, probability density functions, in which the small x or capital X we are considering it like a रैंडम वेरिएबल. हम उस एक्स को क्या कंसिडर कर रहे थे, रैंडम वेरिएबल. और मैं बोल रहा था कि जब हम टेक्निकली डिफाइन करते हैं उस रैंडम वेरिएबल को, तो हम वो या तो वोल्टेज लेते हैं या तो वो करंट लेते हैं. ठीक है, तो यहां पे जो वी लिया जा रहा है हमने वोल्टेज ले रखा है. सो वेयर पी वी डी वी इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग द नॉइज वोल्टेज वी बिटवीन द वैल्यूज वी एंड वी प्लस डी वी. ओके, एंड साइन नॉट, what I have written here, sin naught is the mean square value of the noise voltage. Okay, mean square value of the noise voltage, or simply mean noise power. जैसा कि V हम कंसिडर कर रहे हैं वोल्टेज, उसी प्रकार से जो साइन नॉट ले रहे हैं दैट इज द मीन स्क्वायर वैल्यू ऑफ द दैट नॉइज वोल्टेज कैपिटल V. ओके, और मीन नॉइज पावर. व्हेन गॉशियन नॉइज इज पास्ड थ्रू द आई एफ फिल्टर, जब हम गॉशियन नॉइज को पास करते हैं आई एफ फिल्टर से, व्हेन इट इज बीइंग पास्ड the probability density function of the envelope R, this is the envelope R is given by a form of the Rayleigh PDF. Means Gaussian noise is when it is passed through a IF filter, the functions will be defined by the Rayleigh PDF, and if we are taking R as an envelope, it will be defined like R upon sin naught exponential of minus r square upon 2 sin naught. And I have told you student what this basically sin naught is. Sin naught is the mean square value of the noise voltage or mean noise power. Okay, so the probability that the envelope of the noise voltage will exceed the voltage threshold Vt is the integral of PR evaluated from VT to infinity. क्या मतलब है कि जैसे जो मैंने बताया आपको ये functions कब defined होगा, जब Gaussian noise
जो वोल्टेज है आपका, इसको हम पास कर रहे हैं आईएफ फिल्टर से। तो आपके पास जो फंक्शन बन रहा है वो फंक्शन डिफाइंड हो रहा है रिले पीडीएफ से। वो फंक्शन किस कैसे डिफाइंड हो रहा है? रिले पीडीएफ को, और उसको हम इस प्रकार से डिफाइन करते हैं। तो हम कहते हैं कि जो प्रोबेबिलिटी है दैट द इनवेलप ऑफ द नॉइज वोल्टेज, नॉइज वोल्टेज के इनवेलप का वो एक्सीड करेगा वोल्टेज थ्रेशोल्ड वीटी से, वो क्या होगा, इज द वो होगा इंटीग्रल, इंटीग्रल होगा ऑफ पी आर इवेलुएटेड फ्रॉम वीटी टू इनफाइनाइट, और इट विल बी लाइक प्रोबेबिलिटी Vt less than R less than infinite is equals to Vt infinite R upon psi naught exponential of minus R square upon 2 psi naught into dr। ठीक है, अब देखिए ये हम इस प्रकार से डिफाइन करेंगे। अब देखिए जो इसमें लिमिट मैंने लिख रखी है Vt टू इनफाइनाइट, व्हाई हैव रिटन Vt टू इनफाइनाइट, व्हाई हैव नॉट, व्हाई हैवंट रिटन इट फ्रॉम माइनस इनफाइनाइट टू इनफाइनाइट और इनफाइनाइट टू Vt और फ्रॉम माइनस इनफाइनाइट टू Vt, ओके, और फ्रॉम इनफाइनाइट टू Vt और Vt टू माइनस इनफाइनाइट, व्हाई आई हैव सेलेक्टेड दिस Vt टू इनफाइनाइट लिमिट। तो उसका रीजन ये है कि देखिए यहाँ हम बात कर रहे हैं प्रोबेबिलिटी ऑफ फॉल्स अलार्म की। अब प्रोबेबिलिटी ऑफ फॉल्स अलार्म की अगर हम बात करें, और मैंने ये बताया था कि प्रोबेबिलिटी ऑफ फॉल्स अलार्म का केस, जो फॉल्स अलार्म का केस होता है वो जनरली फॉल्स अलार्म का केस कब अराइज होता है, जब थ्रेशोल्ड की वैल्यू बहुत हम लो रखते हैं। तो थ्रेशोल्ड की वैल्यू जब हम बहुत लो रखते हैं, जब थ्रेशोल्ड की वैल्यू हम क्या रखते हैं, लो रखते हैं, तो लो रखने की वजह से मतलब हम रखते हैं कुछ ये लिमिट, इसके ऊपर जो भी सिग्नल्स आएंगे सबको हमारा जो है वो डिस्प्ले जो है हमारा जो थ्रेशोल्ड डिटेक्टर वो हमारा क्या कंसिडर करेगा कि ऑब्जेक्ट की प्रेजेंस है, वो हमारा क्या कंसिडर करेगा कि ऑब्जेक्ट की प्रेजेंस है। तो उसकी जो थ्रेशोल्ड वैल्यू क्या है यहाँ पे, क्या है, बहुत लो है। अब थ्रेशोल्ड वैल्यू लो है और उसके ऊपर कंसिडर कर रहा है कि ऑब्जेक्ट प्रेजेंट है, तो वो इतनी लो होती है कि नॉइजेस जो आते हैं उनकी वजह से भी हमारे पास कुछ ग्राफ आने लगते हैं, और उन ग्राफ के पीक से, उनके मैक्सिमम पीक को देख के ये हमें आभास होता है कि लग रहा है कि कोई ना कोई ऑब्जेक्ट है, बट ये वर्चुअली होता है, रियली में क्या होता है, कोई ऑब्जेक्ट नहीं होता है। तो अब अगर हमें वैल्यू हमने लो रखी है और हमें इंटीग्रेट करना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ थ्रेशोल्ड वैल्यू हमने कुछ रखी और यहाँ से इनफाइनाइट तक, वो हम ये नहीं डिसाइड करते हैं उस जनरली की मैक्सिमम कितनी वैल्यू हम रखें, हम जनरली उस वैल्यू को ले रहे हैं इनफाइनाइट। तो हम कहते हैं कि Vt से लेके वो इनफाइनाइट, मतलब अबव जितनी वैल्यू हो, जितनी भी ऊपर की वैल्यू हो, उस वैल्यूज को हम कंसिडर करेंगे कि वो हमारा ऑब्जेक्ट है, वो हमारे लिए फॉल्स अलार्म का तो केस बनना है, बट स्टिल हम वैल्यूज जो है लो रख के Vt के ऊपर इनफाइनाइट से हम डिफाइन करते हैं कि वो हमारा जो है वो प्रोबेबिलिटी है कि इसमें अगर वैल्यूज एग्जिस्ट कर रही हैं, मतलब हमारा ऑब्जेक्ट है, वो नॉइज है कि वो रियल ऑब्जेक्ट है, वो हमारे बात का डिस्कशन है, लेकिन यहाँ पे हम बस इंटीग्रल से डिफाइन कर रहे हैं कि वो हमारा ऑब्जेक्ट है। सो दिस इज, अब ये चूंकि इतना कॉम्प्लेक्स हो जाता है कि सिंपली इसको जब हम देखते हैं, सॉल्व करते हैं, तो हमारे पास जो आता है इक्वेशन वो होता है एक्सपोनेंशियल ऑफ वी टी स्क्वायर अपॉन टू साइन नॉट। ठीक है, वी टी अपॉन स्क्वायर अपॉन टू साइन नॉट। सो दिस इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ अ फॉल्स अलार्म, सिंस इट रिप्रेजेंट द प्रोबेबिलिटी दैट नॉइज विल क्रॉस द थ्रेशोल्ड एंड बी कॉल्ड ए टारगेट, और क्या कहलाएगा, टारगेट, एंड व्हेन ओनली नॉइज इज प्रेजेंट द प्रोबेबिलिटी ऑफ फॉल्स अलार्म विल बी रिप्रेजेंटेड बाय पीएफए एंड विल बी गिवन लाइक एक्सपोनेंशियल ऑफ माइनस प्लस पीटी स्क्वायर अपॉन टू साइन नॉट। और यहां से हम प्रोबेबिलिटी ऑफ फॉल्स अलार्म को इस एक्सप्रेशन से डिफाइन करेंगे।
तो हमें पता लग गया स्टूडेंट्स कि जो ये वीटी है, वीटी आपका क्या है, दिस इज थ्रेशोल्ड, ये आपका थ्रेशोल्ड है, और जो साइन आउट है वो क्या आपका मीन स्क्वायर वैल्यू है, मीन स्क्वायर वैल्यू ऑफ द नॉइज वोल्टेज, जो हमने वी लिया था उसके करस्पॉन्डिंग उसका मीन नॉइज वोल्टेज जो है आपका ये है। तो इस इक्वेशन से, इस एक्सप्रेशन से हम जान पाएंगे कि प्रोबेबिलिटी ऑफ फॉल्स अलार्म को किस प्रकार से हम रिलेट कर सकेंगे। और प्रोबेबिलिटी ऑफ फॉल्स अलार्म का केस हमें पता लग गया कि वो क्यों आ रहा है, क्योंकि हमने थ्रेशोल्ड वैल्यू बहुत लो रखी है। अब हमें जब डिसाइड करना है तो हम थ्रेशोल्ड एक वीटी लेवल से लेके इनफाइनाइट इतने बीच के पार्ट को हम इंटीग्रेट करते हैं, और इंटीग्रेट करके ये हम डिसाइड करते हैं कि अगर जो नॉइज है इस थ्रेशोल्ड को क्रॉस कर रहा है तो वो टारगेट कहला रहा है, एक्चुअल में है ना वो टारगेट कहला रहा है, बट रियली में क्या है वो ओनली नॉइज इज प्रेजेंट, जो सिर्फ नॉइज है। तो हमें कुछ इक्वेशन या एक्सप्रेशन हमें चाहिए होगा जो कि हमें बताएगा फॉल्स अलार्म का केस क्या होगा। तो वो फॉल्स अलार्म के केस का जो आपके पास एक्सप्रेशन होगा वो ये होगा फॉल्स अलार्म का। ठीक है स्टूडेंट्स, थैंक यू सो मच।